हाय अगेन, गुड मॉर्निंग टू ऑल माय फ्रेंड्स एंड एनिमल लवर्स। अभी हमारे फैमिली मेरी माटी फैमिली में कुछ नए सदस्य जुड़े हैं और ये हैं सारे गोट्स एंड वी हैव जस्ट गॉट इट फ्रॉम मंडी। 6 लिए हमने, कॉम्बिनेशन ऑफ बकराज एंड बकरी, और हम लोग बहुत उत्साह के साथ इनके साथ लगे हुए हैं। और अभी हमने इनको अपने घर के बाहर लैंडस्केपिंग के पास बांधा है and we are planning to take them to Meri Mati after some time. Because I'm so scared they'll eat up my leaves and all, just scaping hai. So we are just talking about this. So these are the new entries in Meri Mati. Goatry is also as such, it is ready. अब गोटरी के बाद वहाँ के मेहमान अब रहेंगे वहाँ पे जाके। अरे ओलियंडर का क्या मरेंगे, ओलियंडर खा तो नहीं रहा। देखो चना लाया हूँ मैं उनको। So keep connected with Meri Mati and all the upcoming things that are happening. Very much happening in Meri Mati. So bye bye friends. See ya all. Take care.